माय चैनल दिव्या और मैं हूँ दिव्या। आज ये वीडियो मैं बना रही हूँ फॉर अनबॉक्सिंग सिस्का टर्बो पावर चार्जर फॉर 2 फ़ोन चार्जिंग और डुअल फ़ोन चार्जिंग सप्लाई। तो दिस इज़ अ रिव्यू वीडियो ऑफ सिस्का टर्बो पावर चार्जर विद डुअल पावर सप्लाई। और ये मंगवाया है मैंने फ्लिपकार्ट से। मैं इस बॉक्स को खोलती हूँ। ये आया है फोड़ने वाली इस शीट में, और ये काफ़ी सेफ़ है फ्रेंड्स। बिल्कुल भी आपको ये डर नहीं मिलेगा, इस सेफ शीट में आया है। इसके अंदर ये है सिस्का का पावर चार्जर। तो अभी अपन इसको ओपन करके देखते हैं। ये हैं इसके फीचर्स। डुअल यूएसबी ट्रैवल अडेप्टर। और यही है इसके साथ आई है ये ट्रैवल अडेप्टर यूज़र मैनुअल। और ये रहा मेरा सिस्का टर्बो पावर चार्जर। आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें ड्यूअल केबल अपन अटैच कर सकते हैं, इसलिए ये ड्यूअल यूएसबी ट्रैवल अडेप्टर है। और इस पर सिस्का एक्सेसरीज़ करके जो लोगो है वो बना हुआ है। सिस्का का जो लोगो है वो बना हुआ है इस पर। इसके साथ में आई है फ्रेंड्स एक लीड। इस पर भी सिस्का एक्सेसरीज़ का लोगो बना हुआ है, सिस्का एक्सेसरीज़। तो ये मैं इसको रख देती हूँ। अनबॉक्स करती हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी लंबी वायर है। अप्रॉक्सीमेटली देख सकते हैं आप। ये मेरे एक बार मेरा हाथ आ चुका है पूरा, उसके बाद एक हाथ और दोबारा आ गया है। किसमें सुना 1 हैंड 2 हैंड्स एंड 2.5 हैंड लॉन्ग ये जो है इसकी वायर है। और ये है सिस्का का यूएसबी ट्रैवल अडेप्टर। डुअल यूएसबी चार्जिंग इसमें हो सकती है। इसके साथ एक केबल आई है दोस्तों, इसके साथ 2 केबल नहीं, एक केबल आई है। और केबल्स वैसे अपने पास घर पे पहले की चार्जर्स की केबल भी अपने पास होती है, नहीं तो आप एक और इसके साथ केबल जो है आपको ले सकते हैं फ्लिपकार्ट से।
और अभी कितनी प्राइस है मैं इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। हो सकता है इसकी प्राइस जो है मार्केट में चेंज हो जाए। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। और मेरी लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को, और मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको और भी इसी तरह के रिव्यू वीडियोस एंड वीडियोस अबाउट माय लाइफ एंड वीडियोस अबाउट माय किड्स एंड ऑल मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ।